एवं अंचल पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष एक बड़ खबर सामना को आसी तेज बर्तमान जश्न मिली आज कम वर्षार परिमाण 19 रु प्रबल ढाल यह लघुचाप आण बड़ बन्या एने आपण अलर्ट रुहतु तेज आगक ओडिशा केउं सब जिला को अधिक मात्रा वर्षा रही केउं सब जिला को बिजुली घड़घड़ नहीं सतर्क सूचना जारी कर ताने भिडियो संपूर्ण अपडेट जाना बास्ता पूर्व भिडियो गोटे लाइक करूँ सांग सहित भिडियोटी को बहु मात्रा सेयार करूँ आपण मैंने जदि आम चैनल पर नुआ प्रथम थर पर भिडियो को देखुंत भी आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल चिन्ह को दबाई रखिए और केउं जिले भिडियोटी को देखुंत कमेंट माध्यम निहाती जनइबे। तेज बर्तमान जश्न मिली आज कम वर्षार परिमाण 19 रु प्रबल ढाल आउ ए लघुचाप आनीपारे बड़ वर्षा राज्य में वर्षार परिमाण बहुमात्रा कमी संभवतः रविवार आहरी कम स्वाधीनता दिवस समारोह पालन बड़ वर्षार बाधक होता जहाँ भी वर्षा होता घड़घड़ी सहित असुराए लेखाएं लगाण वर्षा होता विशेषज्ञ आकलन अनुसार यह प्रभाव 19 तारिख प्राय 3 रु 4 दिन धरी वर्षा लगी रही उत्तर उपकूल और पश्चिम ओडिशा लगाण वर्षा हो पारे प्रबल अति प्रबल वर्षा आशंका रही जदि आकलन सत्य हुए तेज उत्तर ओडिशा गोटे बन्यार सामना करें बोली कहुच्छी खाली सेतिक नुह बर तल और उपर मुंडार लगाण वर्षा है महानदी फुलीपे राज्य में वर्षार परिमाण बहुमात्रा कमी संभवतः रविवार आहरी कम स्वाधीनता दिवस समारोह पालन बड़ वर्षार बाधक होता जहाँ भी वर्षा होता घड़घड़ी सहित असुराए लेखाएं लगाण वर्षा होता विशेषज्ञ आकलन अनुसार यह प्रभाव 19 तारिख प्राय 3 रु 4 दिन धरी वर्षा लगी रही उत्तर उपकूल और पश्चिम ओडिशा लगाण वर्षा हो पारे प्रबल और अति प्रबल वर्षा आशंका रही जदि आकलन सत्य हुए तेज उत्तर ओडिशा गोटे बन्यार सामना करें बोली कहुच्छी खाली सेतिक नुह बर तल और उपर मुंडार लगाण वर्षा है महानदी फुलीपे बर्तमान आकलन होची झारखंड उपर लघुचाप क्रमशः दुर्बल होची रविवार सकाळ भितर केतक स्थान यह प्रभाव प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे रविवार राज्य में अनेक स्थान वर्षा संभावना रही सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ एक कि दुईटी जगह गोटे प्रबल वर्षा हो पारे ता सहित 17 तारिख क्या वर्षार परिमाण कम बास ये आज संपूर्ण पाणीपाग खबर तेज दर्शक बंधु जदि आप प्रतिदिन पाणीपाग रिलेटेड वीडियो देखा चाहते आम सहित जोड़ी रुहतु आम वीडियो को बहुमात्रा लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करूँ जहाँफल पाणीपागर टेक्निक खबर गोटे चैनल माध्यम पाइपर रोचे जय जगन्नाथ।